अस्सलाम वालेकुम। सो टुडे द टॉपिक वी आर गोइंग टू स्टडी इज ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। अब जो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन होता है ना, वो बैक साइड पे होता है। मतलब मैं आपको पहले जो है वो एक डायग्राम से इसको दिखा देती हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। अब ये देखें, ये जो है हमारे पास बैक है। अब ये हो गया आपके पास वर्टिब्रल कॉलम बैक पर, और ये हो गई स्कैपुला। ठीक है, अब इसके दरमियान में जो है हमारे पास एक ट्रायंगल बनता है, जिसको हम कहते हैं ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ये वाला ट्रायंगल, तो ये वाला एरिया है ना, इसको हम कहते हैं ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। ये आपके पास मसल्स होते हैं। ऊपर जो है आपके पास ट्रेपेजियस होता है, और इस ट्रायंगल के आप अगर नीचे देखें तो आपके पास लेटिसमस टॉर्सा है। तो अभी जो हमने पढ़ना है वो हमने यही पढ़ना है कि ये जो ट्रायंगल है इसको तीनों साइड से किस किस चीज़ ने बाउंड किया हुआ है। मतलब तीनों साइडों पे क्या क्या चीज़ है। तो जो हमारी बॉडी का मीडियन प्लेन होता है ना, वो इस साइड से होता है। मतलब जो अगर आप बॉडी को देखें इस साइड से, तो ये आपकी मीडियल साइड होती है और ये लेटरल साइड होती है। तो अगर आप देखें इस ट्रायंगल को मीडियल साइड से कौन से मसल ने बाउंड किया हुआ है, तो इसको देखें तो यहाँ पे ट्रेपेजियस आता है। और अगर आप ट्रायंगल को लेटरल साइड से देखें तो उसको किसने बाउंड किया हुआ है, ये हमारे पास बॉडी है, इस बॉडी ऑफ स्कैपुला। ये बोन है ना हमारे पास स्कैपुला, और ये ह्यूमरस है। तो अगर ट्रायंगल की बाउंड्री देखें आप लेटरल साइड वाली, तो यहाँ पे हमारे पास स्कैपुला होती है। और अगर आप ट्रायंगल की इंफीरियर बाउंड्री देखें, जो कि ये है हमारे पास, तो यहाँ पे हमारे पास मसल है, उसको हम कहते हैं लेटिसमस डोर्सा है। तो सिर्फ आज का जो लेक्चर है ना, उस मतलब ये टॉपिक ही इतना है कि जो हमारे पास ट्रायंगल होता है उसको मीडियली, लेटरली और इंफीरियरली किसने बाउंड किया हुआ होता है, और इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है। अब इसकी इम्पोर्टेंस मैं आपको बाद में बताती हूँ, पहले आपको अब इसके नोट्स भी दिखा देती हूँ। तो ये देखें, अब ये है इसके नोट्स। अगर आपके पास एग्ज़ाम में जो है वो टॉपिक आ जाता है कि ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के ऊपर नोट लिखें, तो उसको आपने ऐसे लिखना है कि सबसे पहले आप बाउंड्रीज़ लिखेंगे। उसमें जैसे मैंने आपको डायग्राम में दिखाया, आपको समझ आ गई होगी वहाँ से, वैसे ही यहाँ पे आपने लिख देना है कि जो हमारे पास मीडियली होता है ना, वो ट्रेपेजियस होता है, लेटरली स्कैपुला होता है, और इंफीरियरली क्या होता है हमारे पास, लेटिसमस टॉर्सा है। इसके लिए एक निमोनिक है, जैसे PSL होता है। तो आप अगर PSL को TSL कर दें तो उससे आपको ये याद रह जाएगा कि T फॉर ट्रेपेजियस, S फॉर स्कैपुला और L फॉर लेटिसमस डोर्सा है। अब जो ट्रायंगल का फ्लोर होता है उसकी बाउंड्रीज भी हैं हमारे पास। वो जो होती है ना हमारे पास 6th और 7th रिब, वो मिलके बना रही होती हैं। अगर आप यहाँ पे भी देखें तो जो फ्लोर है वहाँ पे हमारे पास 6th और 7th रिब आएगी। यहाँ से आप काउंट कर लें। तो ये हो गया। और इसके अलावा जो है हमारे पास 6 इंटरकोस्टल स्पेस और रम्बाइड मेजर जो होते हैं ना, वो इसका फ्लोर बना रहे होते हैं। इंटरकोस्टल स्पेस भी दिखा देती हूँ मैं आपको। इंटरकोस्टल स्पेस ये वाली होती है, दो रिब्स के दरमियान में जो स्पेस होती है ना, वो इंटरकोस्टल स्पेस होगी। अब आ जाती है इस ट्रायंगल की सिग्निफिकेंस या इम्पोर्टेंस, कि इस ट्रायंगल के ऊपर हम क्या क्या चीज़ें मतलब एग्जामिन कर सकते हैं। तो इस ट्रायंगल के ऊपर जो होती है ना, रेस्पिरेटरी साउंड जो है वो हम जो है वो सुन सकते हैं। जैसे कि ये आपको दिखा रही है, ये ट्रायंगल है ना आपके पास, दोनों साइड पे होता है बॉडी के। एक ट्रायंगल ये हो गया और एक ट्रायंगल ये हो गया, बीच में वर्टिकल कॉलम हो गया। तो यहाँ पे जो है हम विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप जो है वो रेस्पिरेटरी साउंड जो है वो सुन सकते हैं। तो इसकी सिग्निफिकेंस अगर आपसे पूछें तो आपने सिग्निफिकेंस की हेडिंग देख के लिख देना है कि यहाँ पे जो है हम रेस्पिरेटरी साउंड को सुन सकते हैं। तो ये था ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। अब जो हमने पढ़ना है उसका नाम है ट्रायंगल ऑफ पेटिट। तो नेक्स्ट टॉपिक है ट्रायंगल ऑफ पेटिट। इसको हम लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट भी कहते हैं क्योंकि ये लंबर रीजन में होता है। ये भी पहले मैं आपको डायग्राम से दिखा देती हूँ और फिर जो है हम इसके नोट्स देखेंगे। अब ये देखें, जो पहले मैंने आपको बताया था वो था ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन, लेकिन ये है ट्रायंगल ऑफ पेटिट। अब ये जो है आपका हिप रीजन होता है, उसके ऊपर जो है ये आपके हिप बोन के ऊपर ना एक पॉइंट होता है, उसको हम कहते हैं इलिक क्रस्ट, ये वाइट वाली पूरी। ठीक है, इसके ऊपर जो है आपके पास एक ट्रायंगल बना होता है, उसको हम कहते हैं ट्रायंगल ऑफ पेटिट, लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट। इसको आप पेटिट भी कह सकते हैं या लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट भी कह सकते हैं, क्योंकि ये लंबर रीजन के अंदर है। अब इसकी भी सेम बाउंड्रीज हैं कि ये देखें, इसको मिडली जो है वो हमारे पास यहाँ पे हमारे पास मिडली क्या चीज़ आ रही है, लेटिसमस डोर्साई आ रहा है। लेटरली हमारे पास एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल आ जाता है, और इन्फीरियरली आ जाता है इलिक क्रस्ट। तो इसकी ये 3 बाउंड्रीज हो गई और इसकी भी सिग्निफिकेंस होती है। अब नोट्स देख लेते हैं। तो ये देखें, अब सबसे पहले हमने इसकी बाउंड्रीज बतानी है कि मिडली क्या चीज़ होती है, लेटरली क्या होती है और इन्फीरियरली क्या होती है। तो वो मैंने आपको डायग्राम में दिखा दी, या आप इसको इस डायग्राम से भी याद कर सकते हैं। एक ट्रायंगल बना के
ये मीडियल, ये लेटरल और ये इंफीरियर। इस तरह आप अपनी नोट्स बना लें तो आपको जो है वो समझ मतलब रिवीजन करने में ना इजी होगा। इसके अलावा इंस्टाग्राम पेज भी है डॉक्टर एनास्टोमोसिस के नाम से ही, वहाँ पे आपको जो है जो लेक्चर होगा ना उसके अकॉर्डिंग नोट्स मिल जाएंगे। अच्छा, इसकी भी एक इम्पॉर्टेंस होती है कि जो हमारे पास ये लंबर रीजन होता है ट्रायंगल वाला, तो इस ट्रायंगल के ऊपर ना हमारे पास एक हर्निया हो जाता है। हर्निया जो है वो कोई भी मसल या अगर आपका फेशिया जो है वो वीक हो जाए तो वहाँ पे ना एक्यूमुलेशन हो जाती है, तो आपका एक मतलब थोड़ा सा ना आउट ग्रोथ बन जाती है बॉडी की। तो वो मैं आपको एक दिखा देती हूँ नेक्स्ट पिक्चर में, तो उसको हम हर्निया कहते हैं। तो अगर यहाँ पे हमें हर्निया हो जाए ना तो फिर उसको हम कहेंगे लंबर हर्निया। तो यहाँ पे ना मैंने आपको दिखा भी दिया कि ओक्यूनल हर्निया एट दिस साइड इज कॉल्ड एज लंबर हर्निया। तो अगर आप इस पिक्चर में देखें तो ये था ना हमारे पास लंबर ट्रायंगल ऑफ पेटिट, तो इस साइड पे जो है वो हर्निया हो गया है। तो ये जो बॉडी है आप देखें थोड़ी सी बाहर की तरफ आउट ग्रोथ हो गई है, तो ये जो सर्कल वाला एरिया है ना ये पूरा यहाँ पे हर्निया हुआ है, तो इसको हम कहते हैं लंबर हर्निया। अगर कोई पेशेंट आ जाए आपके पास और उसको ऐसी अपीयरेंस हो तो आप आराम से डायग्नोज कर सकते हैं कि ये हर्निया है या क्या चीज़ है। तो आज का टॉपिक जो था वो यहीं पे एंड होता है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।